Welcome to my channel. Today I am teaching you accountancy and our topic is profit loss appropriation account and partners capital account. As you know, profit and loss account. This account is for firm. It has two sides, debit side, all expenses according to firm, and credit side, all incomes. Partners capital account. This account, according to name, this account all incomes are credited and all expenses are debited according to partner. Okay friends, it means profit and loss appropriation account mein sare incomes credit honge aur sare expenses debit honge, lekin firm ke according. Same here, partners capital account mein सारे एक्सपेंसेस डेबिट होंगे और सारे इनकम्स क्रेडिट होंगे लेकिन पार्टनर्स के अकॉर्डिंग. नाउ लेट सॉल्व वन सम. दिस इज सम. एज यू नो, ए एंड बी आर पार्टनर्स ऑफ अ फर्म. देयर कैपिटल एज ऑन 1 अप्रैल 2016 was rupees 30,000 and 40,000. During the year, A has withdrawn 6,000 rupees on 1 April 2016. Listen, 2016. And B withdrawn 8,000 rupees on 1 January 2017. The provisions of partnership deed are as follow. Start sum. This is format for profit loss appropriation account and this is format for partners capital account. Okay, now according to this sum, 30,000 capital for partner A and 40,000 for partner B. This is capital account for partners. Credit side, by balance, this is opening balance, therefore by balance A 30,000 and B 40,000. Now they withdrawn, A withdrawn 6,000 1 April 2016 and B withdrawn 8,000 1 April 2017. Now this is provision. Provide interest on capital at 10%. How much capital? 30,000 and 40,000. Is par 10% hamein kya karna hai? Interest karna hai. For A, 30,000 and 10% interest. It means 3,000. For B, 40,000 capital and interest 10%. Therefore, 3,000. Capital. Interest on capital, this is income for partners and this is expense for firm. Therefore, partners capital account, this is income. Therefore, credit side, by interest on income 3,000 and 4,000. And this is expense for firm. Therefore, debit side, interest on capital A 3,000 and B 4,000. Okay, now second provision, provide interest on drawing 12% per annum. How much drawing? For A 6,000 and for B 8,000, but date 1 April 2016 and 2017. According to date, for partner A 6,000 amount 12% interest 1 April 2016 to 2017, it means for 1 year 720 rupees, and for B 8,000 rupees date 1st January he drawn, therefore 3 month January, February and March 8,000 12% interest and for 3 month 240 rupees. Interest on drawing, this is income for firm
एंड दिस इज एक्सपेंस फॉर पार्टनर्स, क्योंकि पार्टनर्स ने फर्म में से विड्रॉ किया अमाउंट और उस पर इंटरेस्ट पे कर रहा है फर्म को, इसलिए फर्म के लिए ये इनकम है और पार्टनर्स के लिए ये वन टाइप ऑफ एक्सपेंस है। इसलिए पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में ये क्या करेंगे, डेबिट साइड एक्सपेंस, और फर्म के अकाउंट में दिस इज इनकम फॉर फर्म, देयरफॉर क्रेडिट साइड ए 720 रुपीज एंड फॉर बी 240 रुपीज, टोटल अमाउंट 960 रुपीज। नाउ थर्ड प्रोविजन, मंथली सैलरी ऑफ रुपीज 500 इज पेएबल टू ए फॉर हिज एक्टिव रोल इन बिजनेस। एनुअल कमीशन ऑफ रुपीज 3000 इज पेएबल टू बी, ओके, ए 500 मंथली, इट मींस ईयरली 500 मल्टीप्लाई बाय 12, इट मींस 6000 सैलरी। दिस इज सैलरी, दिस इज इनकम फॉर पार्टनर ए एंड दिस इज एक्सपेंस फॉर फर्म, देयरफॉर डेबिट साइड 6000 इन प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन अकाउंट एंड क्रेडिट इन पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। नेक्स्ट फॉर बी कमीशन, अगेन कमीशन इज ऑल्सो एक्सपेंस फॉर फर्म, देयरफॉर डेबिट साइड एंड इनकम फॉर पार्टनर बी, देयरफॉर क्रेडिट साइड कमीशन बी 3000। क्लियर, ठीक है, समझ में आ गया बच्चों? सैलरी वो पार्टनर्स के लिए इनकम है, कमीशन भी इनकम है, लेकिन एक फर्म को, फर्म के लिए वो क्या है, एक्सपेंस है, क्योंकि उन्हें पे करना है, इसलिए डेबिट साइड प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन अकाउंट में और क्रेडिट साइड कैपिटल अकाउंट में। नाउ ऑन 1st October ए हैज गिवन लोन ऑफ रुपीज 6000 टू द फर्म, देयर इज नो प्रोविजन, लिसन, देयर इज नो प्रोविजन, लोन जो उसने दिया है तो उसके लिए कोई प्रोविजन नहीं किया गया है, बट वो क्या डिमांड कर रहा है, डिमांड इंटरेस्ट एट 10% पर एनम ऑन लोन। अकॉर्डिंग टू रूल, पार्टनरशिप रूल, अगर कोई भी इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड नहीं की गई है तो मैक्सिमम 6% पर एनम आप इंटरेस्ट लोन पे पे कर सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं, बट इसकी एंट्री इस दोनों अकाउंट में हम नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि ये कैपिटल अकाउंट है और प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन अकाउंट है, इसकी एंट्री हम करेंगे बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड, जहां पे लोन लिखेंगे उसी में प्लस इंटरेस्ट करेंगे। ओके, प्रॉफिट फॉर द ईयर एंडिंग ऑन 31st March 2017 बिफोर कंसिडरेशन ऑफ अबव प्रोविजन एंड इंटरेस्ट ऑन लोन ऑफ ए ऑफ द फर्म इज रुपीज 39,820 रुपीज। इट मींस ये सारे एक्सपेंसेस माइनस करने से पहले का नेट प्रॉफिट है 39,820 रुपीज। नेट प्रॉफिट हम कहाँ पे फाइंड आउट करते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। इट मींस ये ओपनिंग बैलेंस है प्रॉफिट लॉस अप्रोप्रिएशन अकाउंट का, प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन अकाउंट। ओके, इसका ओपनिंग बैलेंस ऑलवेज कैपिटल और प्रॉफिट, नॉट इन क्रेडिट साइड, देयरफॉर नेट प्रॉफिट 39,820 रुपीज। नाउ टोटल दिस 40,780 रुपीज, ऑल्सो 40,780 रुपीज एंड डिफरेंस इज 24,780 रुपीज। इस सम में आपको प्रॉफिट के रिगार्डिंग कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं दी हुई है, पार्टनर्स का रेशियो भी नहीं दिया हुआ है, इसलिए हम क्या करेंगे, उसे इक्वली 1:1 के अकॉर्डिंग शेयर करेंगे। तो डिवाइड करने पे 12,390 रुपीज एंड 12,390 रुपीज। दिस इज इनकम फॉर पार्टनर्स, देयरफॉर क्रेडिट साइड बाय प्रॉफिट 12,390 रुपीज, अगेन 12,390 रुपीज। नाउ टोटल दिस 59,390 रुपीज एंड 51,390 रुपीज। डेबिट साइड दिस इज क्लोजिंग बैलेंस 51,150 रुपीज एंड 44,670 रुपीज। दिस इज क्लोजिंग बैलेंस अकॉर्डिंग टू पार्टनर्स कैपिटल
अकाउंट। ओके फ्रेंड्स, आई थिंक आपको पता चल गया होगा। सिर्फ इस टॉपिक में आपको इतना ही पता रखना है, इतना ही आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट ये फर्म के अकॉर्डिंग आपको प्रिपेयर करना है, और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट ये पार्टनर्स के अकॉर्डिंग प्रिपेयर करना है। इट मीन्स पार्टनर्स के लिए जो भी इनकम है वो क्रेडिट साइड, और पार्टनर्स के लिए जो भी एक्सपेंसेस है वो डेबिट साइड इन पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। सेम हियर, प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट में जो भी एक्सपेंसेस है वो डेबिट साइड अकॉर्डिंग टू फर्म, और जो भी इनकम है वो क्रेडिट साइड अकॉर्डिंग टू फर्म। ओके, नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। ओके, बाय, हैव अ नाइस डे।